टाइपिंग एंड प्रोफिशिएंसी टेस्ट। टाइपिंग और प्रोफिशिएंसी टेस्ट जूनियर क्लर्क के लिए होता है और BPS 11 की सीट्स के लिए होता है। इसमें जूनियर क्लर्क के लिए आमतौर पर 25 वर्ड्स पर मिनट स्पीड डिमांड की जाती है और इसके बाद 5 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होता है जो को टाइपिंग मास्टर से लिया जाता है। सबसे पहले वो कहते हैं कि आप नोटपैड ओपन करें। नोटपैड ओपन करने के बाद वो आपको बोलते हैं कि आप ये चेक करें कि नोटपैड के ज़रिए चेक करें कीबोर्ड आपका सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। इसके बाद वो बोलते हैं कि नोटपैड को ऑफ़ कर दें। इसके बाद आपको वो बोलते हैं कि टाइपिंग मास्टर ओपन करें। टाइपिंग मास्टर को ओपन करने के लिए बोलते हैं तो इसमें आपको बोला जाता है कि आई एम ए न्यू यूज़र पे आप क्लिक करें। उसमें आपने अपना रोल नंबर लिखना होता है, अपना नाम और अपने वालिद का नाम लिखना होता है। अच्छा, इसके बाद जब आप ये कर लेते हैं तो 5 मिनट का आपको टाइपिंग टेस्ट दिया जाता है। टाइपिंग टेस्ट 5 मिनट का होता है और इसको 5 मिनट के अंदर जो डिमांड की जाती है स्पीड नेट स्पीड होती है। नेट स्पीड आपकी अच्छी उस वक्त होती है जब आप कम से कम मिस्टेक्स करते हैं, यानी कि एक्यूरेसी आपकी अच्छी हो। इसके बाद वो आपको कहते हैं कि टाइपिंग टेस्ट आपका क्लियर हो गया है, तो आप जाके इंतज़ार करें। वो तस्वीर बना लेते हैं। तस्वीर बनाने के बाद वो आपसे साइन करवाते हैं।